तो आज आ चुके हैं फिर से एक बार गाड़ी लेने के लिए। अब बताओ कैसा लग रहा है ये बुलेट। देखो बस बुलेट का बच्चा मत बोलना, क्योंकि आज इसके पेरेंट्स को लेंगे। हाँ मतलब बड़ा बुलेट। तो आओ पहले गैराज में बुलेट पसंद करते हैं। तो एक बुलेट पसंद करने के बाद ही पेपर वर्क स्टार्ट हो जाता है। अब भैया भी बाइक लेके ऐसे फोटो खिंचवाएंगे। हमको दुख इस बात का है कि इसको चाय मिला, इसको भी चाय मिला, लेकिन हमको नहीं मिला। क्यों रॉयल एनफील्ड मेरे साथ ही क्यों? फिर पेपर वर्क खत्म होते ही होता है बहुत सारा पेमेंट। तो फटाक से पहन लेते हैं हेलमेट, क्योंकि आप कटिहार में हो रहा है चेकिंग और चालान, और मैं इनको 1 रुपया नहीं दूंगा क्योंकि है ही नहीं। तो अब हेलमेट तो पहन लिए, तो चाबी भी ले लेते हैं। लेकिन पता नहीं क्यों ये चाबी गाड़ी में घुस ही नहीं रहा था। छोड़ो यार, पहले सोन पापड़ी खाते हैं। सो कांग्रेचुलेशंस टू क्रिस भैया एंड हिज स्वीट मदर।